हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप सभी के लिए बहुत सारा कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट लेके आ चुका हूं। तो चलिए कुछ साउंड इफेक्ट मैं आपको प्ले करके सुना देता हूं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप इनको डाउनलोड कैसे कर सकते हो। हाँ? 你别笑。बाप रे! अरे दादा रे! आ! तो ऐसे ही 100 से भी ज़्यादा कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया। ये रहा मेरा न्यू टेलीग्राम चैनल, स्पेशली आप लोगों के लिए बनाया। इसी में सारा साउंड इफेक्ट मैंने डाल दिया है और इन फ्यूचर जो भी मुझे आपको देने का रहेगा, लाइक ऐप हो गया या फिर कोई भी साउंड इफेक्ट या फिर कुछ भी देने का रहेगा, तो मैं आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर दिया करूँगा। तो इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना। आपको इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल को चेकआउट करो, वहाँ पे आपको सारा साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। तो बस वीडियो बस यहीं तक था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।